अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि आप लोग खुश और आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक करते रहें। तो आज संडे है तो मैंने सोचा आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट करती हूँ। कमरा बिखरा पड़ा है क्योंकि जी आज थोड़ा लेट उठे थे क्योंकि फ़रीद ने स्कूल नहीं जाना था। तो सोचा कि सबसे पहले कमरे की सफाई करूँ, बर्तन वगैरह किचन वगैरह सेट करूँ, तो बाकी काम भी साथ साथ मैं आपको बताती जाऊँगी। मैंने कमरे की सफाई कर ली है, बर्तन वगैरह धो लिए। तो उसके साथ ही काफ़ी धूप निकली हुई थी आज, तो बच्चों को मैंने नहला के धूप में बिठा दिया है। बच्चे खेल रहे थे तो मैंने सोचा कि सही मौका है तो मैं इनकी थोड़ी सी ना वीडियो बना लेती हूँ। तो फरीद बता रहा है कि हिबा मम्मा वीडियो बना रही है, तो वो पहले ही बाय बाय करना शुरू हो गई है। बहुत खुश होती है जब इसकी वीडियो बनती है ना, सही से बोलती नहीं है ये अभी। तो साथ मैंने वॉशिंग मशीन लगाई हुई थी, कपड़े स्पिनर करके निकाल रही थी। तो फिर इन्हें भी मैंने धूप में उधर लेके जाना था जिधर कपड़े फैलाती हूँ ना। मैंने सोचा पहले कपड़े निकाल लूँ तो फिर हम सब इकट्ठे उधर चलेंगे प्लॉट में कपड़े फैलाने के लिए। तो दोपहर को मेरे हस्बैंड आए थे और गोश्त और ये सगाड़े लेकर आए थे। ठीक है, और इधर मैंने सगाड़ों को ना बॉयल भी कर लिया क्योंकि ये फ़रीद को बहुत पसंद है और फ़रीद की फरमाइश पर आए हैं। और एक ख़ास बात यह है कि जिन लोगों को खांसी बहुत होती है और खांसी उनकी जान ही नहीं छोड़ती, उनके लिए ये बहुत अच्छे हैं। इनको आप ज़रूर ट्राई करें और बच्चों को भी दें, खुद भी खाएं। इनको पकाने का बहुत आसान तरीका है। इनको सादे पानी में बॉयल कर लें अच्छी तरीके के साथ, तो ये बहुत जल्द पक भी जाते हैं। और ये ज़रूर ट्राई करें इंशाल्लाह। और साथ ही मैंने गोश्त भी पकने के लिए रख दिया था और इसमें प्याज लहसुन वगैरह डाल रही थी। लेकिन जी गोश्त पकाना तो मेरे लिए बहुत महंगा पड़ गया है, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ वो किस तरह से। क्योंकि जी जो फ़रीद है ना वो जी गोश्त बहुत शौक़ से नहीं खाता, इसलिए आज मुझे उसके लिए दाल पकानी पड़ी है। वो मैं संडे की रूटीन कर रही थी आप लोगों के साथ शेयर, और ये आज की रूटीन है। मैंने उसके लिए आज मसर साबुत बनाए हैं और वो बहुत खुश हुआ, बहुत ज़्यादा, क्योंकि दाल उसे बहुत ज़्यादा पसंद है। और साथ मैंने आटा गूंदा और उसके लिए रोटी बनाने जाना था मैंने। ठीक है, आटा गूंदने के बाद मैंने रोटी बनाई है और रोटी बनाने के बाद फ्री ट्यूशन और सपारे का पढ़ के आया तो आते मैंने उन्हें खाना दे दिया। इसी के साथ मुझे दे इजाज़त, और अपनी दुआओं में याद रखना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।